રાજ્યમાં વધતી જતી ગરમી મુદ્દે હવામાન વિભાગે કચ્છમાં સિવિયર હિટવેવની અસર તેમજ ઓરેન્જ એલર્ટની જાહેરાત કરી છે સાથે જ દીવમાં પણ હિટવેવની વોર્નિંગ અને યલો એલર્ટ જાહેર કરવામાં આવ્યું છે હવામાન વિભાગ અનુસાર ગુજરાતના દરિયા કિનારે ડિસ્કમ્ફર્ટની સ્થિતિ જોવા મળી શકે છે અને રાજ્યમાં હાલ પશ્ચિમી અને ઉત્તર પશ્ચિમી દિશાનો પવન ફૂંકાઈ રહ્યો છે જેથી આવનારા દિવસોમાં તાપમાનમાં ઘટાડો જોવા મળી શકે છે पूरे गुजरात स्टेट में और मैक्सिमम टेम्परेचर की बात करेंगे तो आने वाले पाँच दिनों के लिए मैक्सिमम टेम्परेचर नौ लाख चेंज में रहेगा लेकिन जो मैक्सिमम टेम्परेचर की टेंडेंसी होगी वो फॉलिंग टेंडेंसी होगी और मैक्सिमम टेम्परेचर रियलाइज की बात करेंगे तो अहमदाबाद में थर्टी नाइन पॉइंट थ्री और गांधीनगर में थर्टी नाइन पॉइंट फोर मैक्मम टेम्परेचर रियलाइज़ हुआ है और हीट वेव वार्निंग की बात करेंगे तो आज के लिए डे वन के लिए कच्छ रीजन के लिए सिविल हीटवेब की वार्निंग और साथ में ऑरेंज अलर्ट जारी है और दीव के लिए हीटवेब की वार्निंग है और साथ में येलो अलर्ट जारी है और कल और परसों की बात करेंगे तो कल और परसों के लिए कच्छ के लिए हीटवेब की वार्निंग है और साथ में येलो अलर्ट जारी है और डिस्कम्फर्ट कंडीशन की बात करेंगे तो आने वाले पाँच दिनों के लिए डिस्कम्फर्ट कंडीशन पूरे गुजरात कोस्ट के लिए डिस्कम्फर्ट